कि हम पहुंच गए हैं वादी के किनारे। माशाल्लाह सही पानी जा रहा है और रात को तो माशाल्लाह सही ऊपर तक आया है। अभी तो माशाल्लाह नीचे उतर गया, कम से कम 6-7 फुट से भी ज़्यादा नीचे उतर चुका है अभी। माशाल्लाह ये नज़ारा है वादी का। इधर इसको वादी बोलते हैं, हमारे यहाँ तो इसको कट्ठा या क्या बोलते हैं अपने हिंदुओं में, नाला बोलते हैं, नाला या कस। वो कट्ठा चढ़ गया भाई, ये वो चीज़ है। जब बारिश होती है तो इसमें पानी आ जाता है। ये देखिए, पहले बिल्कुल खुश्क था, कुछ भी नहीं था इसमें। तो आज ये देखो इकट्ठा चढ़िया है। ये पीछे कोई डैम है एक, वो डैम से वक्त खोल देना, उससे सिर्फ फुल हो जुलता था, फिर पानी छोड़ देने से। जब बारिश होती है किधर रस्ते पीछे पानी आता है, फिर पानी आता इसी उर्दू इनको मिक्स चल रही है और पीछे अरबी भी जलसी हैं। जा सेल फी वादी शुफ माशाल्लाह, सेल वादी मलियान मिनल मा माशाल्लाह तमशी मा। चलते हैं वापस क्योंकि बारिश का मौसम बन रहा है। ऐसा ना कि बारिश लग जाए, भाग जाते हैं उससे पहले।